حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في شانه وعظم في أركانه وقهر جميع الخلق بقدوته وبرهانه. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين مولى ومولى الثقلين جد الحسن والحسين مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الباقية العاجلة على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم ومخربي شريعتهم أجمعين. من الآن إلى يوم الدين أما بعد، فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلوات على محمد وعلى صلى الله عليه وسلم. پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس معبود نے ہمیں اور آپ کو بارگاہ صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہا میں حاضر ہونے کا شرف عنایت کیا. میرے دوستو اور عزیزو، یہ جو بارگاہ ہے جہاں پر ہمیں اور آپ کو بلایا گیا ہے اور جہاں تک ہم پہنچے ہیں، ہم اپنے اعمال کی بنیاد پر نہیں آئے، فضل و کرم پروردگار عالم کی بنیاد پر یہاں تک ہم پہنچے ہیں. اگر آپ غور فرمائیے کہ واقعاً یہ در، یہ گھر جو زہرا سلام اللہ علیہا کا ہے، کتنی عظمتوں کا حامل ہے. آپ قرآن مجید میں دیکھیے، قرآن میں ایک آیت کریمہ ہے جہاں پر پروردگار عالم اپنے نور کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ یہ نور میرا کہاں پر ہے. وہاں پر پروردگار عالم خبر دے رہا ہے فی بیوتین اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ، کہ بعض گھر ایسے ہیں، یعنی یہ نور خدا ان گھروں میں ہے جن کی رفعت، جن کی بلندی کی اجازت خود خدا نے دی ہے. یعنی یہ گھر اتنے بلند ہیں کہ یہاں تک شیاطین کی رسائی نہیں ہے. وہ گھر کون سے ہیں؟ یذکر فیہ اسمہ، وہ گھر ہیں جہاں پر یاد خدا زندہ ہے. عجیب مرحلہ ہے قرآن کو اگر آپ غور سے فرمائیے، فی بیوتین اذن اللہ ان ترفع، یہ گھر کسی کی ایڈورٹائز سے بلند نہیں ہوا ہے، اس گھر کو خدا نے بلند کیا ہے. تو جو فرما دیں، اور اس گھر کی بلندی کا جو سبب ہے وہ یاد خدا ہے. پیغمبر جب اس آیہ کریمہ کی تلاوت کر رہے تھے تو پیغمبر کی جانب اشارہ کیا کسی نے کہ یا رسول اللہ، یہ گھر جو قرآن یہاں پر بیان کر رہا ہے فی بیوت، وہ گھر کون سے، کن کے گھروں کی بات پروردگار عالم اس آیت میں کر رہا ہے؟ پیغمبر نے فرمایا فی بیوت الانبیاء، ان گھروں سے مراد انبیاء کے گھر ہیں. بہت توجہ فرمائیے، میں کسی جانب آپ کو لے جانا چاہ رہا ہوں.
बुयूतुल अंबिया, ये अंबिया के घर है। अब तवज्जो फरमाइएगा, अगर पैगंबर ने कह दिया कि इन घरों से मुराद अंबिया के घर मुराद हैं, तो दूसरा सवाल नहीं होना चाहिए था। लेकिन रवायत का जुमला है, फअशारा रजुलुन, रजुलुन मैंने अपनी जानिब से इजाफा किया, नाम नहीं लेना चाहता, फअशारा रजुलुन एक शख्स ने इशारा किया, इला बैत अली व फातिमा, अली और फातिमा के घर की जानिब। तो जो फरमाने आयत नाजिल हुई, पैगंबर से सवाल हुआ किन घरों से मुराद कौन से घर हैं, पैगंबर ने जवाब दिया कि मुराद अंबिया के घर हैं। फअशारा रजुलुन, बस इशारा किया एक शख्स ने कहां पर, इला बैत अली व फातिमा, अली और फातिमा के घर की जानिब, या रसूल अल्लाह ये घर भी उन्हीं घरों में से है। तो जो फरमाइएगा, पैगंबर ने क्या जवाब दिया कि बुयूत अंबिया है, एक शख्स खड़ा हो मजमे में से कहे ये घर भी उन्हीं घरों में से है, पैगंबर जवाब क्या देते, हाँ उन्हीं घरों में से, पैगंबर ने ये जवाब नहीं दिया, का नाम मिन अफाजिलहा, जितने भी अंबिया के घर हैं उनमें से जो अफजल घर है वो ये है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले बैत अली व फातिमा सिर्फ अंबिया के घर में से नहीं है, अंबिया के घरों में से जो सबसे अफजल घर है वो है बैत अली व फातिमा। तवज्जो फरमा रहे हैं। अब यहाँ पर अगर आप थोड़ा से मेरे साथ आए ना, देखें पैगंबर ने अपने अहले बैत को, सिद्दीक़ ताहिरा को, मौलाए कायनात के मकाम को लोगों तक बताया। चूंकि बाज़ों का एक एतराज ये कि पैगंबर ने बहुत वजाहत नहीं किया कि हमें क्या करना है, हमें किसके साथ जाना है, इसलिए तो कहा ना कि हम लोग दौड़े कि पैगंबर के बाद न जाने क्या हो जाए, लिहाजा हम लोगों ने फौरन जो है जानशीन पैगंबर को मुअय्यन कर दिया ताकि फितना वजूद में ना आए। और ये खुतबा फदकिया में बड़े अच्छे थे, बीबी ने बताया कि तुम गए थे फितने को रोकने, ये झूठ है, बल्कि तुम गए थे फितने को ईजाद करने। तो जो फरमाने ये तो झूठ है तुम जो कह रहे हो कि हम फितना रोकने, पर मैं इस मरहले में नहीं आना चाहता। फकत एक इल्जाम जो जात पैगंबर पे लगाया जाता है कि पैगंबर ने सही तरीके से लोगों तक पहचान नहीं करवाई थी कि मेरे बाद कौन आएगा, कौन अफजल है, तो मैं उनसे फकत एक सवाल करूंगा, जब आपने इस आयत के बारे में पूछा या रसूल अल्लाह वो घर कौन से हैं, और पैगंबर ने फरमाया बुयूत अंबिया हैं, तो क्यों आपने फौरन बैत अली और बैत फातिमा का नाम लिया। बहुत तवज्जो फरमाइएगा, शायद ये मरहला थोड़ा नाजुक हो। अगर बात मस्जिदों की चल रही हो, मैं कहूँ इससे मुराद मस्जिदें हैं, अब आप कहें कमाल का भी घर मस्जिद है, तो कहेंगे नहीं नहीं बात मस्जिदों की चल रही है, तो फिर इस घर का नाम लेना यदि तुम्हारे जहन में भी ये था कि अगर बात बुयूत अंबिया की ली जाए तो जहरा व अली का घर उसी घर में आता है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैं तो जहन में आया ही कैसे, अगर बात स्कूलों की चले, बात मस्जिदों की चले, बात फिर दरमियान में मेरे घर का तस्करा आना, यानी मालूम है कि तुम तक ये पैगाम पैगंबर ने अच्छी तरह से पहुंचा दिया था कि इनका ताल्लुक नबूवत से है। फरमाने ये मरहला थे जो आपको गौर करना, और हुआ भी है। ये और बात है कि इर्तिदाद आया, इन्हराफ आया, पैगंबर ने अपनी जिम्मेदारी में कोई कोताही नहीं किया। 6 महीने तक, मैं अकल रवायत पढ़ो, 6 महीने तक किसी दर पर पैगंबर जाएं, अस्सलामु अलैकुम या अहल बैत नबुवा व मादिन रिसाला, ये जुमले 6 महीने तक, ये कोई मामूली अमल तो नहीं है ना। पैगंबर वो जात है, अगर किसी चीज को एक मरतबा अंजाम दे ले
तो सुन्नत नबवी में आ जाता है। छह महीने तक पैगंबर अगर किसी दर पर जाकर सलाम करे तो इसका माना क्या? पैगंबर ने कुछ भी बाकी नहीं रखा था, पैगंबर ने पहुंचा दिया था। पहचान लो कौन है, ये उधर है, पहचान लो जहरा कौन है। मेरे दोस्तों मैं आ रहा हूँ उस मंजिल पर, पहचान लो जहरा कौन है। कब कमी रखी पैगंबर ने, शहजादी आई तो पैगंबर ने ना उठकर इस्तकबाल किया, फकामा इलैहा। ये भी एक मरहला है कि अगर आप देखिए ना, अरबी में दो जुमले इस्तेमाल होते हैं, कामा लहा कि पैगंबर जहरा के लिए खड़े हो जाते थे, यानी बीबी आए तो खड़े हो जाएं, ये एक इस्तकबाल है। फिर उसके बाद यहाँ अरबी में जुमला इस्तेमाल हो सकता था, लेकिन इस्तेमाल हुआ फकामा इलैहा, जहरा के आने पे खड़े नहीं होते थे, खड़े होकर दौड़ कर जाते थे जहरा के इस्तकबाल को। तो जवानी ये अरबी की लताफत है, फकामा इलैहा जहरा की जानिब जाते थे, लाते थे, अपनी जगह पे बैठाते थे, यानी पैगंबर बताना चाह रहे थे पहचानो ही नहीं, तुम्हारी निजात का जरिया जाते जहरा। अब तो मुझे फरमा लीजिए, जब भी बात ही है बीबी सलामुल्लाह अलैहा की, मैंने देखा रवायात पैगंबर अजीब है, यानी मैं अगर खिलकत शहजादी बयान करूँ ना रवायात की वादी में, वाकई अकल हैरान है कि ये जात कौन सी है। इमाम जाफर सादिक आते हैं और रवायत नकल करते हैं पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि पैगंबर फरमाते हैं कि नूर फातिमा, ये जो जहरा का नूर है, ये खल्क हुआ कबल अन युखलक अल अर्द वस्समा, कबल इसके कि आसमान और जमीन खल्क होते, उससे पहले ये नूर खल्क हुआ। अब जाहिर सी बात है कि वहां आगे जो जुमला है ना, जनाब आदम की खिलकत से पहले, नहीं जब आलम में कुछ नहीं। और यहाँ पर अजीब मरहला वाकई, जात शहजादी शब कद्र है, समझ नहीं सकते खल कैसे हुआ। मिन नूर ही जहरा का नूर, नूर खुदा से बिलावास्ता खल्क हुआ है। तो जब बस मैं गुजर जाऊं यहां से, कहेंगे वो जो जुमला रहा है मिन नूर ही नूर खुदा से, या बाद मकामात पर है अजमत खुदा के नूर से जो जात खल्क हुई है उस जात को जहरा कहते हैं। अब ताजीम पैगंबर पे आप ताज्जुब मत करिएगा, जहरा की ताजीम नहीं थी, अजमत नूर खुदा की ताजीम। ताजीम पैगंबर दर हकीकत अजमत नूर खुदा की ताजीम है। यानी यहां तक आप आइए, उसके बाद बाजू ने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, जब न आसमान न जमीन, आप इस जात को समझिएगा जरा कि जात है कौन सी जात, जब न जमीन न आसमान न अंबिया कोई जब नहीं खल्क हुआ, जहरा खल्क हुई तो रवायत का जुमला वमा तामुहा, उस वक्त जहरा की गिजा क्या थी। जब कायनात में कुछ नहीं है तो उस वक्त इस खातून की गिजा क्या क्या खाती है। पैगंबर फरमाते वह अम्मा तामुहा التسبیح والتحمید والتحلیل زہرا کی غذا کا نام الحمدللہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ جیسا نور ویسی اس کی غذا۔ اب دیکھنا کہ پیغمبر اگر زہرا کو آ کر بوسہ لے کر کہے کہ زہرا کے وجود میں وہ نور جنت وہ بو جنت کو میں احساس کرتا ہوں، چونکہ اس غذا میں تسبیح بھی ہے حمد بھی ہے لا الہ الا اللہ، کون سمجھے گا واقعی یہ ذات کہاں سے سمجھ میں آ سکتی ہے کہ جس کی غذا کیا ہے الحمدللہ، جس کی غذا کا نام کیا ہے سبحان اللہ، جس کی غذا کا نام لا الہ ہے، وہ ذات ہے بی بی سلام اللہ علیہا کی یہ ذات۔ اب آئیے آپ کو یہ جو موقع ملا ہے، ہم آپ میں اس مرحلے تک آ جاؤں، ہمیں الحمدللہ خدا نے توفیق دی، ہم اس لائق نہیں، جو خدا کی میں اپنے لیے کم از کم کہہ سکتا ہوں کہ میں اس لائق نہیں ہوں کہ اس منبر پہ بیٹھ کر آ کر بی بی کا ذکر کروں۔ مجھ جیسے جاہلوں کے بس کی بات ہے کہ آ کر شہزادی سلام اللہ علیہ کا ذکر کرے، وہ فضل خدا ہے جو انہوں نے نوازا۔ اسی کو کہتے ہیں ذرے کو نوازا جائے تو وہ آفتاب بن جاتا ہے، وغیرہ ہم کہاں ذکر کر سکتے ہیں ان
ज़वात का जिनकी खिलकत नूर से हुई। अब हमें क्या करना है मेरे दोस्तों, मैंने कल भी आपकी खिदमत में अर्ज किया था, बीबी के जो असमा है ना उसमें आपके लिए मेरे लिए मैसेज है। मैंने कल आपकी खिदमत में अर्ज किया था बीबी के नौ नाम हैं, इंदल्ला इंदल्ला ले फातिमा तिस अतो असमा, नौ नाम है, उनमें से हर नाम का एक मैसेज है और हर नाम का एक पैगाम। मतलब बीबी सलामुल्लाह अलैहा को फातिमा क्यों कहते हैं? इमाम मासूम फरमाते इन नमा सुमियत फातिमा फातिमा लअन्नल खल्का फुतिमु अन मारिफतिहा। फातिमा को फातिमा इस वजह से कहते हैं क्योंकि फातिमा को मखलूकत आलम समझ नहीं सकते, उसकी मारिफत हासिल नहीं हो सकती, तो मुझे फरमा रहे हैं लिहाजा उन्हें फातिमा कहते हैं। बाज़ रवायात में है क्योंकि ये अपने चाहने वालों को, फतम का माना होता है छोड़ाने के, फतम का माना क्या होता है छोड़ाने के, क्योंकि ये अपने चाहने वालों को जहन्नम से बचाएंगी लिहाजा इन्हें फातिमा कहते हैं। आप ये मत पूछिएगा कि आपने ये मजलिसे बरगुजार कर दी हक के फातिमा अदा हो गया, खुदा की कसम वो हमसे बेनियाज हैं, हमें उनको हमारी जरूरत नहीं है, हमें उनकी जरूरत है। आप कभी देखिए वाकई हम वो गुलाम है ना जिनके आका उन्हें बुलाते हैं गुलाम भागते हैं, तो मुझे पता है दुनिया में हमेशा आका के पीछे गुलाम भागते हैं, हम वो गुलाम हैं या यूं को जिनके पीछे आका आते हैं कि आ जाओ आ जाओ, क्योंकि आपको आज जिक्र फातिमा सुन रहे हो। मालूम है फातिमा ने आपको कब कब याद किया है? मैंने एक रवायत देखा जिस दिन शहजादी सलामुल्लाह अलैहा का अब्द हो रहा था, मैं आपको चाह रहा हूँ आमादा हो ताकि कभी ध्यान में ये ना आने पाए दो तीन चार मजलिसे कर दिया तो हमने हक के फातिमा जो है अदा कर, कुछ भी नहीं किया हमने, खुदा की कसम हम कुछ कर ही नहीं सकते। अब्द के मौके पर, शादी के मौके पर मेहर मुअय्यन हो गया था, उसके बाद जब पैगंबर आए हैं बीबी सलामुल्लाह अलैहा से मिलने, रवायत में जब पैगंबर आए तो बीबी ने फरमाया या बता अन असलुका अन तदुल्ला, हे बाबा मैं आपसे एक दरखास्त करती हूँ। शादी के मौके पर शहजादी कहती बाबा मैं आपसे एक दरखास्त करती हूँ। पैगंबर ने फरमाया क्या है मेरी लाडली, क्या तुम्हारी दरखास्त क्या है, क्या गुजारिश क्या है? का आप खुदा से दुआ करें, अंतदुल्ला आप खुदा से दुआ करें, अय्यजअला महरी कि अल्लाह मेरा महर करार दे, क्या महर करार दे, शफाअतो मेरे महर को क्या करार दे, शफाअत करार दे आपकी उम्मत की मुजनबीन और गुनहगारों में। लेकर याद किया बीबी ने तो जो बोला अपनी महर करार दिया, बाबा आप दुआ करिए कि खुदा मेरी महर करार दे गुनहगारों की शफाअत। तवज्जो फरमाइएगा, पैगंबर खामोश हैं क्योंकि दरख्वास्त किससे करना है, खुदा से करना है ना। पैगंबर के वजूद पर सुकूत अभी तारी है, हो ही नहीं सकता। फातिमा किसी चीज को चाहे और अमल न हो, अभी पैगंबर खामोश थे कि जनाब जिब्राईल नाजिल होते हैं एक सब्ज लिबास लेकर जिसके ऊपर परवरदिगार आलम की जानिब से लिखा होता है कि मैंने फातिमा की महर को करार दिया शफाअत गुनहगारों। बीबी सलामुल्लाह अलैहा की अजमत को कभी देखिएगा, महशर वो रवायत बहुत तूलानी है, मैं फकत ये रवायत फहरिस्तवार आपकी खिदमत में, महशर में जो आप वारिद होंगी जब आएंगी अंबिया अव्वलीन से आखरीन तक का मजमा आवाज क्या आएगी, या अहलुल महशर गज़ू अबसारिकुम, अपनी आंखें झुका लो अपना सर झुका लो क्योंकि सैयदैन साहिल आलमीन आ गई। उस वक्त भी ज़हरा ने अपने चाहने वालों को फरामोश नहीं किया। मालूम है रवायत का जुमला है, जब बीबी का काफिला आएगा ना लाखों मलाइका के हल्के में ये काफिला गुजरेगा, तमाम अहले महशर अपना सर झुकाए हुए होंगे और जब जन्नत के दरवाजे के करीब ये काफिला रुकेगा ना बीबी का,
कभी भी कहेंगे मेरे अल्लाह आज के दिन मैं चाहती हूँ कि दुनिया अजमत जहरा देखे, तो जो फरमाए यानी मैं आपको बशारत दे रहा हूँ बीबी के लिए बैठे हो ना, बीबी सलामुल्लाह अलैहा जब पहुंचेंगी दरवाजे जन्नत के करीब, ए मेरे अल्लाह मैं देखना चाहती हूँ कि दुनिया वाले अजमत जहरा देखे, आवाज आएगी हबीबती ए मेरी महबूब अल्लाह अकबर ए मेरी कनीज खास इर्जई लौटो और जिसे दिल चाहे अपने साथ जन्नत में ले जाओ। ये अख्तियार किसी को नहीं है, तवज्जो फरमाए जीते। और रवायत में आएगा कि बीबी सलामुल्लाह जो जुमला रवायत का अजीब है, आपने देखा है ये परिंदों को ये जब दाना चुगते हैं ना, मिनर रदी व मिनर जय्यद, अच्छे और बुरे दानों में से अच्छों को चुनते हैं, इस तरह बीबी सलामुल्लाह अलैहा उन दानों को उठाएंगी रोदे महशर, यदि वो दाने आप होंगे, तवज्जो फरमाए यानी वो दाने आप होंगे बीबी। और फिर रवायत का जुमला अजीब है, अब फिर ये काफिला जन्नत की तरफ चलेगा, फिर उसके बाद खुदा जहरा के चाहने वालों के दिल में एक बात डालेगा, या मैं रवायत पढ़ो वक्त नहीं फकत तर्जुमा करके गुजर जा रहा हूं, जहरा के चाहने वालों के दिल में एक बात डालेगा कि वो भी खुदा से कहें कि मेरे अल्लाह अब हम अपनी अजमत देखना चाहते हैं। पहला मरहला क्या था कि शहजादी कहेंगी मैं अपनी अजमत दे, अब ये चाहने वाले कहेंगे कि हम अपनी अजमत देखना चाहते हैं, तो आवाज आएगी तुम भी लौटो और जिन्होंने तुम्हारा एहतराम नाम सैयदा पे किया हो, जिन्होंने तुम्हें खाना खिलाया हो नाम सैयदा पर, जिन्होंने पानी पिलाया हो नाम सैयदा पर, उन सबको अपने साथ ले जाओ। कौन बता सकता है ये मकाम क्या है? मैं फकत आपसे इतना गुजारिश करूंगा, वो जात जिसने हमें इतने कर्म से नवाजा, अब मैं आ जाऊं उस जगह तक, हमारा क्या हक बनता है? देखिए हर लम्हा आपकी फिक्र में रही, शादी अर्द के मौके पर वाकई इंसान बहुत सी चीजों को भूल जाता है, लेकिन उस वक्त भी आपकी फिक्र है, रोजे महशर भी आपकी फिक्र है, हम और आपने कितना वक्त बीबी जहरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए अपनी जिंदगी का वक्फ किया। तो वजह फरमाइए कि मैं जो आपको ले जाना चाह रहा हूँ, चूंकि शियों की एक पहचान क्या मालूम है, शिया उसे कहते हैं जो अपनी जिंदगी को वक्फ कर दे अहले बैत के लिए। तो वजह फरमाए अपनी जिंदगी को क्या कर दे, हब्सो वक्फ कर दे अहले बैत के लिए, यानी क्या, यानी हमारी जिम्मेदारी मालूम है क्या है, हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने पूरे वजूद को उनके सिपुर्द कर दे। हमने किया या नहीं किया? हमने अपने वजूद को कहीं ख्वाहिशात के सिपुर्द तो नहीं कर दिया? मेरा दिल ये चाहती है सलवार जो आप भेजती हैं, यहाँ पर जो जुमला है ना, इन्नल्लाहु मलाइकतुहु युसल्लूना अलन्नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू, ये सल्लमू पे गौर नहीं किया जाता। ये सल्लमू का माना क्या है? दुरूद भेजो और आले मोहम्मद के हुजूर में तस्लीम हो जाओ, यानी जो वो कहे उसी पर अमल करो, ये माने शिया। यानी फिर मेरी ख्वाहिशात ना, फिर मुझे क्या अच्छा लगता है, मुझे क्या खराब लगता है, नहीं नहीं, जब इंसान इस मरहले पर आता है कि अपने आप को अहले बैत के हवाले कर देता है, तो उसे ये नहीं देखना होता उसे क्या अच्छा लगता है, उसे क्या बुरा लगता है, उसे ये देखना होता है बीबी को क्या अच्छा लगता है, बीबी को क्या बुरा लगता है। तो मुझे पूरे आलम की फिक्र नहीं होना चाहिए कौन मुझे क्या कहता है। आप देख लीजिए ला यखाफूना लौमत लाइम, वो जो मौला के चाहने वाले हैं ना, वो दुनिया की मलामत करने वालों से नहीं डरते। कभी वो हम होते किसी सोसाइटी और कल्चर में, अरे अगर यहाँ निकाब पहन के निकलेंगे तो लोग क्या कहेंगे, हमारा तो वट गिर जाएगा, लोग अरे कितने पुरानी किस्म के लोग हैं ये लोग, ये देखो ये अभी भी पर्दा करके रखते हैं, अब यहाँ पर मेरी पहचान होगी, मैं लोगों की जबान की फिक्र करता हूँ या करती हूँ, या ज़हराए मर्जिया की नजर की फिक्र करता हूँ, इम्तिहान मुझे लोगों से क्या परवाह, शहजादी में से खुश हो जाएं, बात खत्म हो गई, पूरा आलम मुझसे नाराज हो जाए फर्क नहीं पड़ता, वक्त का इमाम मुझसे राजी रहे, इसी को कहते हैं शिया।
इसी को कहते हैं शिया, किसी की फिक्र नहीं करता, किसी की फिक्र नहीं। फिक्र नहीं करने का मतलब ये नहीं है कि हक पामाल करता, हाँ कभी माना ये ना हो जाए, नहीं उसे ये नहीं होता। लोग मेरी तारीफ कर रहे हो, लोग मेरी मजम्मत कर रहे हो। एक रवायत है, अजीब रवायत है, यहाँ फातिमे में पढ़ने लायक है, इमाम बाकी अलैहिस्सलाम इमाम फरमाते तुम्हें इस बात की घबराने की जरूरत नहीं है, न लोगों की तारीफ तुम्हें खुश कर दे, न लोगों की मजम्मत तुम्हें सर्द कर दे। होता है अभी इतना बड़ा काम किया, किसी ने तारीफ नहीं किया। इमाम फरमाते न लोगों की तारीफ तुम्हें खुश करे, न लोगों की मजम्मत तुम्हें तुम्हारे हौसले को कम करे, बल्कि तुम अपने आप को कुरान के सामने पेश करो। अगर कुरान तुम्हारी तारीफ करता है तो खुश हो जाओ, अगर कुरान से किरदार नहीं मैच करता तो पूरी दुनिया मेरी तारीफ करे, क्या हो जाएगा? कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि असल मेयार कौन है? कुरान अहले बैत हैं। लिहाजा मैंने आपकी खिदमत में आज कहते, ये नाम आपके लिए बड़ा फैसला कौन है, यहाँ पर मेरी और आपके लिए मैसेज है। मैंने कल मुबारका का माना अर्ज किया ना, बीबी सलामुल्लाह अलैहा मुबारका यानी पुर खैर बरकत जात है। नाम ज़हरा में इतनी बरकत है, इतनी बरकत है। आप देख लीजिए, मैंने देखा कि इत्तेफाक से ये महफिल का नाम भी हमारे जो है जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से पूरा मंसूब है। ये नाम ज़हरा में बरकत ही अजीब है। आपने देखा दुआओं की किताबों में, मैंने देखा बहुत सी दुआओं की किताबें लिखी गई, लेकिन आप देखिए सबसे ज्यादा मशहूर कौन सी किताब हुई? मफातिहुल जनान। अगर आप लिखे, एक सदियों से दुआ की किताब लिखी चली जा रही है, लेकिन अभी आप जिस इमामबाड़े में जाइए, जिस मस्जिद में जाइए, जिस घर में जाइए, वहां पर मफातिहुल जनान बहुत आसानी से आपको दस्तयाब होती। मैं एक तारीख में देख रहा था, ये शेख अब्बास कुम्मी नहायत ही मुखलिस ज़ात और जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सही मानों में मुती और फरमाबरदार ज़ात, और बहुत ज्यादा इरादत थी ने किसे सिद्दीक़ाए ताहिरा से। एक मरतबा ये मौलाए कायनात के हरम में खड़े होकर जरी के सामने रो रहे थे, तो किसी ने आके पूछा, आगा रो क्यों रहे हो? कहा देखो मैं आज इतना कमजोर हो गया हूँ कि यहाँ तक आया हूँ, लेकिन मौला की जरी चूम नहीं पा रहा हूँ। हरम के बाहर यानी सहन में मैं खड़ा हूँ, मैं जरी के पास नहीं जा पा रहा हूँ। उसने बड़ा अच्छा दिलासा दिया, मालूम उसने क्या कहा? कहा किसने आपसे कह दिया कि आप जरी के अंदर नहीं, जरी के पास नहीं जा पा रहे? कहा देखो तो मैं खड़ा हूँ। कहा देखिए सबके हाथ में कौन सी किताब है? फरमाइएगा ये जो भी जाहिर हरम के अंदर जा रहा है, इसके हाथ में कौन सी किताब है? कमफाती का हर जाहिर आपको अपने साथ लिए जा रहा है। हर जाहिर आपको अपने साथ लिए जा रहा है। ये आम इंसान अगर होता है जो मुबारक ना हो, एक मरतबा चला जाए तो बड़ी बात है। आप इतने मुबारक हो कि करोड़ों लाखों की तादाद में जब भी कोई जाहिर जाता है, मफाती हाथ में होती है। इसका कभी आपने राज समझा है क्यों इतना ज्यादा ये किताब मुबारक हुई है? बहुत सी किताबें, खुद शेख अब्बास कुम्मी ने बहुत ज्यादा किताबें लिखी, बहुत के तो आपको नाम भी नहीं पता है कि शेख अब्बास कुम्मी ने और बहुत सी किताबें लिखी, लेकिन ये मफातिहुल जनान, और ऐसा भी नहीं कि इस टॉपिक पे अकेली किताब है, इस टॉपिक पे बहुत सी किताबें हैं, लेकिन ये इतना मकबूल क्यों मालूम है? क्योंकि जब इस किताब को लिखने का इरादा शेख अब्बास कुम्मी ने किया था, तो मंसूब किया था सिद्दीक़ए ताहिरा जनाब ज़हरा से। एक सलवात पढ़े मोहम्मद ये नाम अजीब मुबारक है, नाम अजीब मुबारक। अगर कोई चीज मंसूब हो जाए बीबी सलामुल्लाह अलैहा से, इस कदर शहजादी मुबारक कर रहा। ये एक नाम जो कल आपकी खिदमत में, इसके वक्त नहीं है, फकत कहकर गुजर जाऊं। दूसरा बीबी का दो नाम राजिया और मर्जिया, ये भी हमारी जिंदगी, ये वो नाम है ना जो हमारी जिंदगी में बाकायदा असरअंदाज है। राजिया यानी जो अपने खुदा से राजी हो, मर्जिया यानी जिससे खुदा राजी हो। वही कुरान कहता है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजई इला रब्बिके राजियतम मर्जिया, अपने रब की जानिब लौटा, तेरा रब तुझसे राजी हो और तू अपने रब से राजी हो। वाकई मेरी जिंदगी का मैं वक्त गुजर के नहीं बता पाया
क्योंकि चाहे भी रात बीबी की शहादत कदी ने कुछ फजाइल आपकी खिदमत में पढ़ू, वो मैसेज नहीं पहुंचा पाया। ये राजिया और मर्जिया, राजिया मैं खुदा से राजी रहूं। देखिए हमारी जिंदगी में शिकवे बहुत है, मैंने अर्ज किया था शिकायतें बहुत है, कोई राजी नहीं मिलता, हर आदमी को शिकायतें। दुनिया में आप आए हो मेरे जवानों, मेरे दोस्तों, मेरे बच्चों, दुनिया में आप आए हो, ये राहत की जगह नहीं है। मासूम फरमाते हैं दुनिया महफूफतुन बला बिलबला, दुनिया बलाओं से घिरी हुई है। अगर यहाँ पर अगर कोई इंतजार करे ना, मैंने शायद एक जगह अर्ज किया था, अगर आपने अपनी कोई चीज बेडरूम में रखी हो, पूरी जिंदगी अगर आप हॉल में ढूंढोगे तो नहीं मिलेगी, क्योंकि वो चीज आपने रखी कहाँ है, बेडरूम में। अल्लाह ताला कहता इन्नी वज़ातु राहा फिल जन्ना वन्नास यतलबूनहा फिल दुनिया, मैंने राहत और आराम को कहाँ रखा है, जन्नत में। ये बेचारे लोग राहत ढूंढते कहाँ पर है, दुनिया में। ये दुनिया राहत की जगह, ये इम्तिहान की जगह। आप इन बच्चों से पूछो ना जिन्होंने अभी इम्तिहान भी दिया और अपने स्कूलों में भी इम्तिहान देते, इम्तिहान गाह में राहत भी होती है। इम्तिहान गाह में बस इतना होता है इस क्वेश्चन का हमने सही आंसर दिया या नहीं दिया, पूरा फोकस यहाँ होता है। इम्तिहान गाह में अगर आपने किसी को देखा कोई इम्तिहान देने जाए और इम्तिहान हॉल में करे, ये एसी कौन सी कंपनी की है, तो वजह फरमा रहे ये जो है क्या नाम है विंडो जो लगी है ये कौन सी क्वालिटी की है, ये टाइल्स कौन लगी, तो लोग यही कहेंगे कि इन्होंने पढ़ाई नहीं किया, बेचारा डेढ़ घंटा अपना टाइम पास कर रहा है। क्योंकि जितने पढ़ाई किया है ना उसको आंसर देने में फुर्सत नहीं मिलेगी कि वो एसी की और विंडो की और टाइल्स की क्वालिटी ढूंढे। समझिएगा जब इंसान इम्तिहान से गाफिल हो जाता है तो दुनिया के लहव लाभ में मशगूल हो जाता है, लेकिन जब इम्तिहान की जानिब फोकस होता तो उसे खबर भी नहीं होती कौन सी मुसीबत आई और चली गई। तो मुझे मालूम था कि मुझे एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद सर, ये हमारा मरहला है राजियतम मर्जिया। ये हमारे जो जो आज सुसाइड हो रहा है, आज लोग आप खुदकुशी कर रहे, थोड़ी देर में मायूस, अपने आप को बीमार किए हुए, अपने घर वालों को, यानी रजायत हमारे माशरे से निकल रही है। हम राजी नहीं है, शाकी है। अहले बैत ने हमें राजी बनाने की कोशिश किया। आप देख लीजिए हमारे यहाँ दुआओं में किस कदर नेमतों को गिनवाया गया, ये नेमतों को क्यों गिनवाया जा रहा है, ये कुरान में इतनी नेमतों को क्यों शुमार किया जा रहा है। अल्लाह एहसान जताना चाहता नहीं, अल्लाह एहसान नहीं, अल्लाह तुमको राजी की फलसफा बताना चाहता है कि रजायत आएगी कहां से। हर एक आदगर ये सोचे मेरे पास है क्या। हम लोग सब लोग जो है इम्तिहान के मरहले में देखिए तीन तरह के लोग होते हैं। एक लोग जिनकी शिकायतें रहती कुछ नहीं, कुरान ने भी कहा ये वो लोग है ना इजा मस्तहु शर्रो जजुआ, जजा करते फरियाद, इनका काम फकत वावेला मचाना है। तो जो फरमा रहे इनका काम फकत क्या है, वावेला मचाना। एक कौम क्या है मालूम है, साबिर है, बर्दाश्त करती है, मुसीबतों को फेस करती है, इनका भी दर्जा वो बशर साबिरीन, मामूली नहीं। लेकिन तीसरी कौम जो है वो बहुत बुलंद है, वो राजी है। देखिए मैं साबिर और राजी का एक माना कर दूं, अगर कोई कुएं में गिरे ना, आप उससे कहिए सब्र करो मैं रस्सी ला रहा हूं, तो उसके पास कुछ चांस भी नहीं है सिवाय सब्र करने के। तो आप रस्सी लाओगे वो वहां क्या कर सकता है। राजी और मकामे रजा क्या है, वो फकत बर्दाश्त नहीं करता, वही कुएं में कहता अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह, इसको कहते हैं मकाम रजा। और जब कोई मकाम रजा तक पहुंच जाए तो फिर कहा जाता है न उसने सिरात देखा न मीजान देखा न रास्ता देखा, बराहे रास जन्नत में गया, बराहे रास जन्नत में गया हुआ है। आप देख रहे मिर्जा अब्दुल्लाह इब्न पैगानी, कभी कभी हम लोगों को लगता है 100-200 मजलिस पढ़ने के बाद लगता है नहीं हो सकता है ये कुछ सब खराब हो जाए। एक मरत मैंने रिहाकारी किया बात खत्म, तो वजह मारे। लेकिन मिर्जा अब्दुल्लाह गुलबैगानी कहते हैं कि जब मैं उस आलम में पहुंचा, यानी कब्र के मरहले में पहुंचा, अपने दोस्त को बताया उन्होंने, कब वहां मैंने अपनी किताब पेश किया, अपने शागिर्द बताया, लोगों ने पूछा चूंकि उस आलम में जाके आपसे पूछेंगे किया क्या। हाँ जब ये दुनिया में इम्तिहान देने आए थे तो वहां पूछा जाएगा
इन्होंने बहुत काम किया था, हमारे जैसे नहीं थे कि जिन्होंने कुछ नहीं किया था। इन्होंने अपनी किताब बताई, अपने शागिर्द बताए, सब पे एतराज कि इन्होंने कहा भैया मेरे पास तो सब खत्म हो गया, अब कुछ भी नहीं है। तो फरिश्तों ने कहा एक काम आपने बहुत अच्छा किया था। कहा वो कौन सा काम हमने बहुत अच्छा किया था? रजा का माना मैं समझा रहा हूँ। एक मतलब नजफ में आपके घर में रात में अटरंडम मेहमान आ गए, कभी बोलो तो मेहमान एक बैग आ जाए, तो फिर उसके बाद आदमी के घर में आज के जमाने में फैसिलिटीज है कि आपने फ्रिज और ये वो सब रखा है कि 2 बजे भी रात के अगर और ना भी हो तो अब हमारे यहाँ ऐसे ऐप चल रहे हैं कि हम ऑनलाइन जो है बुक करा दे। उस जमाने का नजर और इनकी हालत बेचारे की खराब, यानी उस जमाने के लोग बड़े मफलूकुल हाल, वो खासकर वो बेचारे जो दीदार तबका था, अब वो रात में जब जाहिर आए इनके वतन से मौला की ज्यारत करने, लेकिन अब कोई गांव वाले का घर हो तो पहले आदमी वहीं पे एंट्री करता है। अब इन्होंने देखा तो सोचा जाहिर आए हैं मौला के, अब कुछ इंतजाम तो करना पड़ेगा। बेचारे घर से निकले, इनके पास पैसा भी नहीं था, सोच रहे थे बाहर निकले कहीं जाके कर्ज वगैरह ले तो इनके खाने के इंतजाम करें। अब आप समझ लीजिए रात के पहर कोई आए, पैसा भी ना हो और फिर निकलना पड़े उधार लेने के लिए, ठोकर लगी, खून निकलने लगा, फौरन इनको गुस्सा आया कि अजीब कंडीशन हमारी बन गई। कभी हम लोग कहते ना हम तो और आगे कहते खुदा ने अजीब हालत बना दी हमारी, तो इनको भी थोड़ा सा महसूस हुआ कि क्या वक्त है मेरे ऊपर, इतनी रात में एक तो मेहमान चले हैं, दूसरी बात पोजीशन अपनी इतनी खराब की, जेब में पैसा नहीं, अब लेने जा रहा था तो पैर में ठोकर लगी। लेकिन जो लोग थोड़ा से नूरानियत होती ना उनको फौरन दोबारा लाया जाता है, फौरन इनको होश आया ये शिकवे का मकाम नहीं है, शुक्र का मकाम है कि मौला का जाहिर कहां मेरा घर कहां। तो भाई देखें वही नजरिया, यानी सीन अलग नहीं हुआ, सीन वही है, नजरिया बदला। अब तक भी वो जाहिर आए थे सोचे कौन सी मुसीबत आ गई, अब समझ में आया कि नहीं नहीं ये तो मेरे मौला का जाहिर है, इसके कदमों तले जन्नत होती है, ये आज मेरे घर पे आया। फौरन नजरिया बदला, जबान से कुफ्र की जगह अल्हम्दुलिल्लाह निकला। मलाइका ने कहा वही जो अल्हम्दुलिल्लाह तुमने एक मरतबा कहा था आज तुम्हारी मगफिरत कराया। ये मरहला है, इसको कहते हैं मकाम शुक्र, खुदा से राजी रहो। और फिर मकाम वो कि खुदा तुमसे राजी हो जाए, ये भी गुफ्तगू अगर हयात रही तो मैं कभी अर्ज करूंगा, खुदा कैसे राजी होगा, खुदा कैसे राजी होगा। एक रवायत है अजीब, मैं तर्जुमा कर दूं, जब तुम्हारे शुक्र के अंदर कुफ्र ना मिला हुआ हो, यानी नेमतों को याद करो, फिर उसके बाद याद खुदा के अंदर निस्यान खुदा ना आने पाए, यानी शुक्र जहल के साथ ना हो, याद निस्यान के साथ ना हो, और मोहब्बत खुदा पर कोई मोहब्बत हावी ना हो, तो वहां के बाद नतीजा ये निकलता है कि खुदा तुमसे राजी हो गया। और बाज ज़वात ऐसी हैं कि खुदा उनसे ऐसा राजी हुआ कि अब हम जैसों को बताया कि तुम अगर चेक करना चाहो कि तुमसे हम राजी है या राजी नहीं है, तो इनको देख लेना ज़हरा को, ये राजी है तो समझ लेना। ये हदीस मामूली नहीं है, खुदा की कसम अगर मैं इस हदीस की वजाहत करूँ ना, इन्नल्लाह यरज़ा लिरज़ा मियारे रज़ा व ग़ज़बे इलाही, मियार मीज़ान जिस तरह अली मीजान आमाल हैं, अगर तुम्हें तौलना हो कि तुम हक पर हो या बातिल पर, तो देखो अली के साथ हो तो हक पर हो, अली के साथ नहीं हो तो बातिल पे हो। उसी तरह जो हमसरे अली है, अगर तुम्हें देखना हो कि खुदा तुमसे राजी है या नाराज है, तो देखो जहरा राजी है तो खुदा राजी है, जहरा नाराज है तो खुदा नाराज है। और ये हदीस इतनी शिद्दत के साथ रवायतों में मौजूद है कि कोई इनकार नहीं कर पा। बाबू ने एतराज किया लेकिन किसी ने ये नहीं कहा कि हदीस नहीं है, तुम्हें नहीं समझ में आई, तो नहीं समझ में आई, हम तो जानते हैं, क्योंकि जहरा है क्या मालूम है, जहरा फना फी सातिल्ला फना फी अम्रिल्ला, जहरा ने अपने वजूद को क्या कर दिया, जात खुदा में फना कर दिया। अब अगर कोई जात अपनी रजा को रजाए इलाही में फना कर दे तो और आसान करूं,
फिर वो जात आईना बनती है रजाए इलाही का। जहरा क्या है? रजाए इलाही का आईना है। इस आईने में देखो तो पता चलेगा खुदा तुमसे राजी है। बहुत अजीम है, बहुत अजीम है। मुझ जैसे इंसान के बस की बात नहीं है कि यहाँ पर मैं रुकूं और कुछ बयान करूं। बस यही समझो कि जहरा के साथ वो जात है, अगर ये राजी तो फिर निजात याफ्ता, ये नाराजी तो फिर तुम जहन्नमी हो। मैं नहायत इत्मीनान के साथ कह रहा हूं। रवायत मैंने देखा कि रवायत में वारिद हुआ है कि अगर मेरे ये दो मलक जिब्राइल और मीकाईल के दिल में जहरा के कातिलों की निस्बत जर्रा बराबर मोहब्बत आ जाए तो मैं इन दोनों को जहन्नम में डालूं। ये रवायत का जुमला है, रवायत का जुमला। आएगी नहीं मोहब्बत, लेकिन कानून इतना स्ट्रिक है, कहने का मतलब ये है कानून क्या है, इतना सख्त है कि अगर जहरा के कातिलों के निस्बत खिरदल का लफ्ज इस्तेमाल किया है, मसूर की दाल होती है ना, का उतनी बराबर भी मोहब्बत अगर जहरा के कातिलों की निस्बत आ जाए बहुमा, मैं इन दोनों को जहन्नम में डाल दूंगा। मामला यहाँ पर बड़ा सख्त है क्योंकि जहरा आईना है रिजाए खुदा का। बस अजीजों, रोज़े शहादत बीवी है, आपने अज़ादारी किया, मैं कहां से इब्तदा करूं मसाइब के वाचन अशआर में आपने सुने, नौहे सुने, मरसिये सुने। मेरे अजीजों, बस इतना समझ लेना कि अली की ताकत आज कम हो गई। अलहुम्मा लल्लाह, कौन है ये जात, कौन है ये जात। अजीजो, रवायत में मिलता है कि जब छोटे छोटे बच्चे घर लौट कर आए तो अजीब मंजर देखा। खुदा ना करे, माँ की मोहब्बत आप जानते हो, वो भी जहरा जैसी माँ हो, हसन हुसैन जैसे बच्चे हो। अजरुकुम अल्लाह, आते हैं अस्मा, अम्मा कहाँ है, शाहजादा तो पहले खाना खा लो। अस्मा, क्या कभी देखा है बिन माँ के खाना खाते हुए? अजब नहीं, अस्मा ने दिल में कहा मेरे बच्चों अब इसके बाद हमेशा बिन माँ के खाना खा। अल्लाहु अकबर, माँ के हुजरे में दाखिल हुए, देखा माँ आराम कर रही है, एक मर तो अस्मा को मुखातब करके कहते, अस्मा ये हमारी माँ के आराम का वक्त नहीं है। अल्लाह अल्लाह, बच्चे भी जानते थे अब्बा भी बार ज्यादा बार बार जाते थे नाना की कब्र पे दुआ करने, ये नाना जान हमारी माँ ठीक हो जाए, लेकिन आज जो आए हैं एक कपड़ा मुंह में पड़ा हुआ है, अब जो कपड़ा हटाया माँ इस दुनिया में नहीं है, मसलमा में अमामे फेंके मस्जिद की सबसे रवा हो गए। जानते हो क्या हुआ? या हसनैन, मस्जिद की समता है, इमाम अली ने फकत हसनैन के चेहरे को देखा, अली अपनी जगह से खड़े हुए। अरबाब ऐसा जानते हो जो रवायत का जुमला है, फवका अलीयुन अला वजह, जब जहरा की शहादत की खबर मिली, अरे फातह खैबर मुंह के बल सभी, फातह खैबर मुंह के बल सभी निकला। अल्लाह, लोगों ने अली को संभाला, अली घर में आए, अब मुझे इंसाफ से बताओ ये घर अली को कैसा लगेगा। अल्लाह अल्लाह, ये घर जिस घर में आते हैं, घर में तिब के वसीयत गौसल दे रहे हैं, कफन पहना रहे, अरबाब ऐसा गौर करिएगा। अल्लाह अल्लाह, मौला ने सबसे कहा, सबसे कहा, ए मेरे बच्चों, ए मेरे बच्चों, बाआवाज़े बुलंद न रोना, तुम्हारी माँ की वसीयत थी, उनके कातिल लाने पाए। अल्लाह, है तो मदीना, है तो मदीना, लेकिन बच्चों को बाआवाज़े बुलंद रोने की आवाज आदत रही है, हर बच्चा गुड़गुड़ कर रो रहा है, लेकिन एक मरता गुस्ल देते देते उसे मार की चीख,
उसे माफ कीजिए मौलाए हैदा मौलाए सवाल किया मैं स्वामी ने फरमा जा रही है सवाल अली से ना करो अली कैसे बताए अरे सहरा के बाद सहरा की पगड़ियां टूटी थी मुसलमान ने ऐसा खत भी किया आपने लोहे में भी बताया सुना और अभी फिर नौहा पड़ा जाएगा मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं जब मौला चाहते हैं ना चेहरे को कफन से ढापे और बाबे का जान तू मुस्ताहब है आखिरी दीदार बच्चों को करा दिया जाए अल्लाह हर गोशे में कहीं ज़ैनब कहीं कुलसूम कहीं हज़रत हुसैन माँ को बड़ी आस से देख रहे हैं एक बार तो मौला ने फरमाया ये मेरे बच्चों मेरे पास आ जाओ बसल बच्चे माँ के पास आ गए लेकिन दो बच्चे आके माँ के पास ही खड़े हो गए बाबा हमारी माँ का मर्तबा बड़ी हमसे कम रही है जब तक माँ ने बुलाए कि हम लाए बसल बाबे सा बंदे का बट टूटा ये मेरे लाल मेरी आगोश में आ जा मैं कहूंगा बीबी एक मरकबा और आगोश में ले लेना जब हुसैन सीन से आएंगे बसर बाब ऐसा खत्म किया जब तू मरहला क्या था अरे मलाइका में कोहराम था आवाज आई अली जहरा के बच्चों को जहरा से जुदा कर लो वरना कयामत आ जाएगी अरबाब ऐसा अली जैसा शफीक बाप बड़ी मोहब्बत से माँ के जनाजे से दूर करता है मैं हाथों को जोड़ के कहूंगा ए मौला हुसैन अरे हम बड़ा है लेकिन अली जैसा बाप जिसने बड़ी मोहब्बत से जुदा किया आका सरा करबला में देखना जब तुम्हारी चार साला बच्ची अरे तुम्हारे जनाजे से निमटी हो وَسَيَعْلَمُونَ الَّذِينَ ظَلَمُوا تَجْرِيمَ قَلْبٍ مِنْ قَلْبٍ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا لِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ بَارِلَاتِ مِثْلِ حَقَّ وَأَصْلِ مُحَمَّدِ حَقَّ وَأَصْلِ ہم نے جو بیماروں نے شفائے کامل و عاجل عنایت فرما بار الہ حکیم تیرے حق کا واسطہ آل محمد کے حق کا واسطہ ہم نے جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما بار الہ حکیم تیرے حق کا واسطہ آل محمد کے حق کا واسطہ ہم نے جو مقروض ان کے قرض غائب سدا فرما بار الہ حکیم تیرے حق کا واسطہ آل محمد کے حق کا واسطہ ہم نے جو بے اولاد ان میں اولاد صالح عنایت فرما بار الہ تیرے حق کا واسطہ آل محمد کے حق کا واسطہ ہماری قوم کے بچوں کو جوانوں کو نوجوانوں کو ترقی عنایت فرما بار الہ تیرے حق کا واسطہ آل محمد کے حق کا واسطہ حاضرین سے بانیان سے اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما بار الہ تیرے حق کا واسطہ آل محمد کے حق کا واسطہ مولا تجھے بی بی زینب و جناب زہرا سلام اللہ علیہما کا واسطہ وارث عبدالصاف امام زمان کے ظہور میں تاجیل فرما امین کے عوام منصار میں شمع فرما اسمان تفضل ماتم سر